अरे रवि कफ सिरप पेटी सब रहीगला ना काली बेपारटा आरंभ कर दार आपा। हाँ रे भाई तापरे लाभ ही लाभ। हाँ सार मो परे खंकार पकई देला। आ कोन पकई देला ना आ एमिति कोन होउचुबा आ खंकार तो टिकिया पड़ी गला आ मुंडा मुंडा तोर किछि काम करनी आ। ए मु एठी बसिछि तते देखा जाउनी जंदा घर को जा मेडिसिन खाइबू तो काश भलो हेला परे आसीबू बुझिलु। अरे नंडा आ एठी कोन करचू? अरे घरे का देह खराब अछि ना कोन? अरे मो पुओटा को काश होउची परा ता पय कफ सिरप गोटे नेकी जीवी। से कफ सिरप गोडा काई कि नउचू कहलु? हम देसी मेडिसिन खाउनु। अरे देसी मेडिसिन माने तुलसी महु आ पिपली मिसई की देबी सेगुडा को छुआ कोन आ खाउचंती कहउचंती कफ सिरप मीठा लागुची। ओ भाई सी तो कफ सिरप पे आसछंती तमे ताकू इयाडू सियाडू कहि काई मो व्यापार मांदा करछो। हां जा सेडे। अरे भाई इमिति रागुचु काई कहलु? हौ मु जाउची आरी आउ। अरे हे टका कोन करछु? सेतबळ खाली खां खां होउछु। जा बो को कहि अदा महु तुलसी गोलमरच डालचिनी सुंठी पकई गोटा काढ़ा करिवु पी देबु गोटा ए दिन रे ठीक हे जिवु बुझिलु। ए सेगुडा किए पियो मते पिता लागियो बा आ मते मीठा मीठा कफ सिरप दउन पियाकू। सेतेबेले मु खां खां जे तमे कोन जानि पारनो ना कोन बा? कोन कहलु? तू कोन पीबुनी? तो बोपा पीउथेला तू भी पीबू। आउ कौन ना जदि एते भल लाଗୁଛି ନିଜେ ପି ନଉନ आ मते काई नउछ आ तो मुंडा मुंडा किछि काम करनी आउ। अरे ए रह रह रे कोड दउछु आ। अरे हे ढोलू भाई आ कोन भाई पिलाटा गोडौछु कहलु ताकू न बाडेले तो दिन सरुनी नु। अरे आगो ताकू धरे काश होईची औषध पीबा में ताकू गोडौची रह। अरे रह कहूची। अरे आजि काली का पिला परा फास्ट फूड खाइया को पार्टी मेला करके दौड़ी आ औषध खाइला बेले को पार्टी बंद करके दौड़ी। अरे आस आस धर आकु धर धरिता ता पार्टी खोली की रख।
ତନ୍ତି ନାଡିକି ପଳେଇବ ପାଟି ଖୋଲିକି ରଖ ନାଇଁ ଛାଡ଼ିଦିଅ ଛାଡ଼ିଦିଅ ମତେ କାହିଁ କି ବାପା ହେଇଛ ବା ତେମେ ନିଜ ପୁଅକୁ ଜୋର ଜବରଦସ୍ତି ପିତା ରସ ଗୁଡାକ ପିଆଇ ଦେଲ। ମୁଁ ଘରକୁ ଯାଉଛି, ତମ ମୁଣ୍ଡ ମୁଣ୍ଡ ଗାଁର କିଛି କାମ କରୁନି ଆଉ। अरे पिला कौन पाई आउ पढ़िबाकू आसुनाहांती जाइकी देखिबाकू पड़िबो। अरे गंधिया एते तरबर हेई कुआडे जाउचु? बासंती चाटशाली काई आसुनी हैं? सारे मो झीर थंडा काश झाड़ू नहीं सारे से नंदा पुओ ठारू डेईची परा गाँ सारा पिलांकु हेलानी जेते कफ सिरप पेइला बेलकु कमिबा जागाटे बड़ी बड़ी जाउची सार। अरे गंधिया आ बासंती की कुआडे लेके जाउचु? आ तार कोन हेइची की? मो झीर देह बहुत खराब रे ढोलू ताकू अरसपुर मेडिकल नहीं करी जाउची। अरे मूसा गाँ रे सबू पिलांकु तो थंडा काश हेइची हेले तोते किछि हेइनी? हाँ सर मते हेई थला बा हेले मो बापा नुआ 2 दिन हेलानी मते कफ सिरप न देईकी खाली महू तुलसी सेठू गोलमरचा गुंड पुणी पिपली गुंड बुआ दउचंती मोर काश भल हेई जाईची। सेई गुडा को खाइछु बोली 2 दिन रे तो काश भल होईची नहले देखे गाँ सारा पिला सब कफ सिरप पीकी औषध दुकान खाली करी सालेनी हेले भी सेमानकर काश भल हेइनी। हौ हेला मु झील को नहीं करी हॉस्पिटल जाउची। रह मु भी तो संगरे जीवी चले। सार नमस्कार आम पिला मानकर कोन होईची सारे समस्त एका बेला का यही अवस्था मु भी बुझी पारुनी लागुची किछि भूल भाल मेडिसिन खाई कि एमती हेची। हाँ सर काश होतला वाली गाँ वाला पिला मानकु सेई कफ सिरप खुआई छंती। को सिरप सब खाई छंती मते टिके देखेले। से डब्बा तो आमे फिंगी देइचु दुकानी कहितला औषध सरी गले डब्बा फिंगी देबो बोली। एबे जानिबा केमिति ए पिला माने सब कोन खाई छंती बोली? मते सेई दुकान ऊपर संदेह थेला सेइथि पई परा मो गोटा कफ सिरप सीसी किनी की रखि देली एई सिरपटा सब पिला खाई छंती। ओ माय गॉड तमे माने कोन सब न्यूज़ देखुछ ना नहीं? एई कफ सिरप परा बिकिबाकू बैन करा हेची। अरे तुमे माने कोन जानि न मध्य प्रदेश रे एई सिरप खाई 12 जन शिशुंकर मृत्यु हेची। कौन कहले सर पिला मरी जाइछंती? मु कौन करली मो पुओ को विष दे देली। सारे मो झील को बंचै दियंतु सारे मु आपनको गोड़ धरती सारे मो झील को बंचै दियंतु सारे। अरे अरे ये कौन करूछ? आपण माने धैर्य धरंतु सब ठीक हे जीवो। एई सिरप 2 वर्षरु कम पिलांको जीवन प्रति विपद हेले भी ए सिरप काहाकू बिकिबा कि दबा पई निषेध करा हेची। एबे आमे पिला मानकर चिकित्सा करी ठीक करि परिबा। नर्स एमानकर चिकित्सा आरंभ कर।
ପଳେଇ ଆସିଲ ଏଠୁ ଯାଅ ନହେଲେ ବହେ ଛେଚା ଖାଇବ ହଁ ଆଉ ତ ମୁଣ୍ଡ କିଛି କାମ କରନି ଆଉ କ'ଣ କହିଲୁ ତୁ ମୋ ବାପାକୁ ବାଡ଼େଇବୁ ଆଉ ଭାଡ଼ି ବାଡ଼େଇଲା ବେଲାଟା ଆଉ ଓ ଭୁଆ ଦୌଡ଼ିଆ ଦୌଡ଼ିଆ ଏ ବିଲେଇଟା ଡାକିକି ମତେ ଡରଉଛୁ ନାଇଁ ଆ ବିଲେଇ ଡାକିକି ତତେ ଡରଉଛି କି ଫରଉଛି ଦେଖିବୁନୁ ସେଇ ବିଲେଇ ତତେ ପାଣି ପିଆଇବ ରହ ତାକୁ ଧର ଆରେ ତାକୁ କିଏ ଧର ରେ ଆରେ ମୋ ଔଷଧ ପୁରା ନଷ୍ଟ କରିଦେଲା ସବୁ ତାକୁ କିଏ ଧର ଆରେ ମୋ ବାପାକୁ ପୁଣି ବାଡ଼େଇବୁ କହୁଥିଲୁ ନାଇଁ ତୋର ପ୍ରବଳ ସାହସ ତ ଭୁଆ ଦେ ଭଲ କି ରାପିଦେ ଏରେ ହେ ତୋ ବିଷାକ୍ତ କଫ୍ ସିରପ ଖାଇକି କେତେ ପିଲା କେମିତି ଛଟପଟ ହଉଛନ୍ତି ଏବେ ଜାଣିଲୁ ଟି ଭାଇ ମୋର ଭୁଲ ହେଇଗଲା ଭାଇ ମତେ ଡକ୍ଟର ପାଖକୁ ନେଇଯାଅ ଆରେ ହେଇ କିଛିଟା ଟଙ୍କା ପାଇଁ ଏତେ ତଳକୁ ତୁ ଖସିଗଲୁ ଯେ ନିଜ ଗାଁ ପିଲାଗୁଡାକୁ ବିଷ ଔଷଧ ବିକିଲୁ ତତେ ଜେଲ ପଠେଇବା କଥା ତୁ ଜେଲର ଚାରି କାନ୍ଥ ଭିତରେ ରହିବା କଥା ତୁ ଗାଁରେ ଆଉ ରହିପାରିବୁନି ବୁଝିଲୁ ଜଣ୍ଡା ଆଉ କଫ୍ ସିରପ ଖାଇବୁ ନାଇଁ ଏବେ ଦେହ ଖରାପ ହେଲେ ଆମ ଦେଶୀ ଔଷଧ ସବୁ ଖାଇବିରେ ମୂଷା ପିତା ଲାଗୁ କି ରାଗ ଲାଗୁ ହେଲେ ଦେହ ପାଇଁ ହିତକର ଏଇଠି ସାଙ୍ଗମାନେ ଆମ ଭିଡିଓଟି କେମିତି ଲାଗିଲା ଇଏ ତ କିଛି ନୁହେଁ ଆଗକୁ ଆହୁରି କେତେ ମଜା ଭିଡିଓ ଆସୁଛି ଦେଖିବେ ତେଣୁ ଆଉ ଡେରି ନ କରି ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଜଲ୍ଦି ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦିଅନ୍ତୁ ଧନ୍ୟବାଦ।